नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। जब भी मौसम में बदलाव होता है तो वायरल इन्फेक्शन होना आम बात है और इसी के चलते हमें पेट दर्द, सिर दर्द, सर्दी, जुकाम, खांसी आदि समस्याएं होने लगती हैं। यदि हम थोड़ी सी भी लापरवाही बरतते हैं तो हमारी मुश्किलें बढ़ जाती हैं। विशेष तौर पर अगर सर्दी का मौसम चल रहा है तो कफ तेजी से फैलता है और कई दिनों तक इससे राहत नहीं मिल पाती। ऐसे में देसी उपाय करने से फायदे हो सकते हैं और इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जो पुरानी से पुरानी खांसी को दूर कर छाती से जमा कफ को भी पिघलाकर बाहर निकाल देंगे। आप इस नुस्खे को अपने घर पर ही बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए फिर जान लेते हैं इस नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको कुछ ज़रूरती चीज़ें की आवश्यकता होगी, जैसे कि अजवाइन, जीरा, अदरक, काली मिर्च, गुड़, दालचीनी, तुलसी के पत्ते इत्यादि। आप सबसे पहले किसी बर्तन में 3 कप पानी लें, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा अदरक, 3 से 4 काली मिर्च के दाने, थोड़ा सा गुड़, साबुत दालचीनी और तुलसी के पत्ते, इन सभी को डालकर उबाल लें। जब पानी लगभग 1.5 कप रह जाए तो इसे छान लें और ठंडा कर थोड़ा सा शहद मिलाकर सेवन करें। इस फार्मूले का सेवन करने से पुरानी खांसी, सीने की जकड़न और कफ जैसी जल्दी दूर हो जाएगी। इसके अलावा इसका सेवन वायरल इन्फेक्शन को दूर कर इम्यूनिटी को बढ़ाने में कारगर होता है। इसका उपयोग आपको सुबह को समय ज़रूर करना चाहिए। इसके आपको काफ़ी अच्छा लाभ मिलेगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आती है तो कृपया इस जानकारी को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेयर करना चाहते हैं तो अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।